क्या गांड फाड़ी उसकी। Watch out! Thank you. इसको तो डैमेज ज्यादा है, बच्चे ज्यादा है। हम्म। अरे यार पूरा स्क्वाड है तो लेटा दिया उन्होंने। अरे जो डांस करने वाला था वो तूने एक्टिवेट किया था क्या वहाँ पे? नहीं नहीं, तो बंदों ने फेंका था। मेरे को तो लूटी कहाँ मिली थी, मेरे को तो कुछ भी नहीं पता। मुझे तो वही गन मिली थी बस, SLR। गया फिर बाहर निकल। बंदे फेंक देते ना आजकल उसको, बढ़िया है वो। I got supplies. 4x गिरा रहा हूँ, चाहिए तो ले लेना। कोई गिरा? कौन कर रहा? एक और है। अभी है एक। हाँ। कूदते तो भैंस इतना आवाज करता है। अलग से पता लग जाता है कि बंदे उतरे। हम्म। कुछ लाए वैसे ही है। है सामान तो ऐसे बस माल तो बहुत था इनके पास M4 ये। वगैरह थी। अबे ये ऊपर से उससे आए हैं, हाँ हाँ, मर के नहीं आए ये वैसे। नाव से आए हैं।
Marked an airdrop. इसको ही मारा। पास में कोई आ गया। कहाँ पे? इस जहाँ पे मैं चढ़ता हूँ इस वाले Watch घर पे। out! देखिए मार दे क्या? हाँ तुमने बात में बताया। फोन नहीं निकाल के लाए तुमने? अरे काम आएंगे वो लास्ट जोन में तुम्हारे। वो यूज देख रहा था। बंदों ये वाली गुफा कैसे खुलती है? मुझे भी नहीं पता, प्रोटोकॉल मालूम है। हमारा भी रिकॉल बचा हुआ है क्या? ऊपर से मरने के बाद एक बार और रिकॉल मिलता है। ये पहाड़ी चेंज कर दी क्या कुछ? हाँ वहाँ पे एक वो दे दिया ना। हाँ यार ये अकेला ही है। ड्रॉप पे गया वो। बैठो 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 जल्दी। ड्रॉप पे गया, वो उस पे गया। वो उस पे गया टावर पे, जल्दी बैठो। बैठ बैठ अंकित। अरे पीछे बैठ। ठीक तो है ना भाई? मारो ना। बंदूक थोड़ा चलते हैं। चलती है।
इतने ऊपर में तो बंदे मार भी नहीं पाएंगे। टावर पे एक बंदा दिख रहा है तो उसकी Watch out! बहुत भी खड़ी हो रही Marked a vehicle. फायर नहीं चलता यहाँ से। Fall back to safe zone. हो रहा उस पत्थर Watch out! पीछे आगे। Watch out! Enemies ahead! अबे फ्यूल डाउन हो गया। शिट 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 शिट। ऊपर से आ रहा। दो बंदे हैं। इधर ऊपर हाँ मुझे दो लगे थे पहले। एक ही आया था ऊपर। चल पीछे कोई नहीं है। वो है अंदर से जाने वाला। वो दूसरे उसमें है ना, दूसरा मैप है ना उसका तो। अरे इसमें नहीं है मेरे पास। मेरा बंदा आ जाओ। जरा हेल्थ खत्म कर दे इसमें। कहाँ पे है? ये Help! अरे यार पीछे आ गया, पीछे। अबे वो काम करने वाला है। ये आया। अरे गन फेंक रहा था यार। ले लेता मैं आराम से यार दोनों को। जूते बनते करते लास्ट में। 30 करते।